हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको सॉफ्ट साउंड एंड हार्ड साउंड ऑफ लेटर सी यानी कि सी के सॉफ्ट और हार्ड साउंड बताऊंगी। तो सॉफ्ट एंड हार्ड साउंड बताने से पहले मैं आपको बता देना चाहिए कि प्रीवियस क्लास में मैंने जिक्र किया था सी के बारे में कि सी का साउंड कैसे आता है, हार्ड कौन सा होता है, सॉफ्ट कौन सा होता है। तो कभी कभी क्या होता है कि मैंने आपको जो सीवीसी के जो साउंड सीवीसी वर्ड्स, वोवल साउंड, शॉर्ट साउंड, लॉन्ग साउंड जो पढ़ाए हैं उनमें आपको कहीं जगह पर सी को सिटी और किसी जगह पे सी का कैन, दो अलग अलग साउंड सुनने को मिलेंगे, सी का कै और यहाँ पे सी का सह। तो बस ये सॉफ्ट साउंड और हार्ड साउंड ये डिफरेंट यहाँ पे यही बताएगा कि कहाँ पे सी का हार्ड साउंड होगा और कहाँ पे सी का सॉफ्ट साउंड होगा। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करती हूँ कि सी का हार्ड साउंड और सॉफ्ट साउंड कौन सा होता है। तो सी का सॉफ्ट साउंड, सॉफ्ट साउंड, सी का सॉफ्ट साउंड से, सी का सॉफ्ट साउंड क्या होता है से, और सी का जो हार्ड साउंड होता है हार्ड साउंड, सी का हार्ड साउंड होता है कै। सी का सॉफ्ट साउंड से होता है और सी का हार्ड साउंड कै होता है। जनरली हम जब भी वोवल साउंड लेटर्स की बात करते हैं तो हम आपको हार्ड साउंड के बारे में बताते हैं कि सी का क्या होता है हर जगह, लेकिन कई कई जगह पे जब अपन बुक रीडिंग करते हैं तो सी को से पढ़ते हैं। तो इन दोनों का डिफरेंस इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ ताकि आप यहाँ पे इन जैसे वर्ड्स में या बड़े बड़े वर्ड्स में जितने भी 5 लेटर्स, 6 लेटर्स, 7 लेटर, 8 लेटर्स वर्ड्स के अंदर जो कन्फ्यूज़न आपके होता है वो आपके यहाँ पे क्लियर हो जाएगा और सी के हार्ड साउंड और सॉफ्ट साउंड और हार्ड साउंड में आपको कंफ्यूज नहीं होगा। तो सी का सॉफ्ट साउंड से होता है और सी का हार्ड साउंड क्या होता है। अब सी का हार्ड साउंड क्या कब होता है और सी का सॉफ्ट साउंड से कब होता है ये आपको मैं बताऊंगी। तो सी का जो रूल है सॉफ्ट साउंड का, तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी सॉफ्ट साउंड, किसी का सॉफ्ट साउंड कहाँ पे कैसे कब यूज़ लिया जाता था, उसका प्रोनाउंसिएशन जो सॉफ्ट साउंड का जो सॉफ्ट साउंड कहाँ पे आता है यानी कि सी को से प्रोनाउंस कब करते हैं। तो सी का सॉफ्ट साउंड हम स्टार्ट कर रहे हैं। सॉफ्ट साउंड, सॉफ्ट साउंड से यानी कि सी का सॉफ्ट साउंड ऑफ सी इज से, यानी कि सी का जो सॉफ्ट साउंड है वो से कब बोला जाता है, यानी कि उसका प्रोनाउंसिएशन होता है, जो सी का जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो से कब होता है। तो ये कब होता है ये स्टार्ट करते हैं हम आज का अपने जो सी के सॉफ्ट साउंड का जो रूल है वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी। इफ if comes, if y comes after of C, then sound of letter C is se. Okay students, if y comes after of C, then sound of letter C is से। आपको समझ में आ गया होगा, अगर नहीं समझ में तो लेट्स एक्सप्लेनेशन इन हिंदी ट्रांसलेशन। इफ़ यदि या फिर अगर y कम्स आफ्टर ऑफ C यानी कि C के बाद यदि I, E और Y
जहाँ कहीं भी हमें आई सी के बाद आई ई या वाई इन तीनों में से जो भी एक शब्द हमें, एक लेटर हमें दिखे, या फिर आई सी के बाद अगर आई आता है, या फिर सी के बाद ई आता है, या सी के बाद वाई आता है, तो साउंड ऑफ लेटर ऑफ सी, सी का जो साउंड आएगा, सी लेटर का जो साउंड होगा वो क्या होगा, से होगा। क्या होगा, से होगा। तो सी देन साउंड ऑफ लेटर सी इज से। से कब होगा, आई ई वाई, यानी कि सी के बाद आई आता है या ई या फिर वाई, तीनों में से कोई भी लेटर आता है तो सी का साउंड क्या होगा, से होगा। और इसके अलावा जहाँ कहीं पे भी सी के बाद कोई भी लेटर आता है तो उसका साउंड क्या होता है, क्या होता है। आपको क्लियर हो गया होगा सॉफ्ट साउंड और हार्ड साउंड के अंदर डिफरेंस। सॉफ्ट साउंड का डिफरेंस बस इतना ही है कि सी के बाद आई ई वाई, इन तीनों लेटर में से कोई भी लेटर अगर सी के बाद आ रहा है तो वो सॉफ्ट साउंड होगा, और इनके अलावा कोई भी लेटर सी के बाद आ रहा है तो उसका साउंड की होगा, यानी कि उसका प्रोनाउंसिएशन जो सी को जो प्रोनाउंस करेंगे, सी के जो उस वर्ड्स को प्रोनाउंस करेंगे उसको की बोलेंगे। अगर सी के बाद आई ई के अलावा, आई ई वाई के अलावा कोई भी लेटर आ रहा है तो सी का प्रोनाउंसिएशन क्या होगा, सी का साउंड क्या होगा। और सी के बाद यदि आई ई वाई यानी कि इन तीनों में से कोई भी लेटर आ रहा है तो सी का सॉफ्ट साउंड होगा से। यानी कि ये था अपने हार्ड और सॉफ्ट साउंड का डिफरेंस। अब आपको ये जो मैंने एक्सप्लेनेशन किया ये आपको नहीं समझ में आ रहा तो मैं आपको और क्लियरली समझाती हूँ आगे एक्सप्लेन करके, और वो आपको मैं एक्सप्लेन करूँगी एग्जाम्पल से। तो फॉर एग्जाम्पल, कि एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले मैं लेटर ले रही हूँ आई, यानी कि सी के बाद आई आता है तो सी का प्रोनाउंसिएशन आई से सी का प्रोनाउंसिएशन जो से होता है वो कैसे होगा। ओके स्टूडेंट, तो सबसे मैंने फर्स्ट एग्जाम्पल लिया CITY, सिटी। सिटी कैसे बना स्टूडेंट, आपको समझ में आ गया होगा। सी के बाद आई लेटर आ रहा है और आई की वजह से यहाँ पे सी का प्रोनाउंसिएशन बन रहा है से, तो इसे हम बोलेंगे सिटी। ऐसे नेक्स्ट एग्जाम्पल, CIVIL, सी के बाद आई आ रहा है, सिविल, वी के बाद आई वी, सिविल, एल का ले सिविल। तो यहाँ पे आपको समझ में आ रहा होगा कि सी के बाद आई आ रहा है तो यहाँ पे सी का प्रोनाउंसिएशन होगा से। इसी तरह नेक्स्ट, अब यहाँ पे मैंने दो एग्जाम्पल आपको बताए, उसमें सी लेटर्स वर्ड्स जो है वो सी से स्टार्ट है, लेकिन अगर वर्ड सी से स्टार्ट ना हो तो भी प्रोनाउंसिएशन सी का सही होगा। वो कैसे होगा, जैसे कि मैं यहाँ पे एग्जांपल दे रही हूँ ACID, एसिड। यहाँ पे भी सी के बाद आई आ रहा है तो यहाँ पे सी का साउंड होगा से, और इसको बोलेंगे एसिड, एसिड। फिर आगे नेक्स्ट एग्जांपल CINDER, यहाँ पे इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होगा, सी के बाद आई आ रहा है, एन का ने, डी का डे, आर का रे, सिंडर। क्या बोलेंगे, सिंडर। यहाँ पे इसका एग्जाम्पल का उसका प्रोनाउंसिएशन क्या है, सिंडर, क्योंकि यहाँ पे सी है तो सी के वजह सी के बाद आई है तो यहाँ पे सी को बोलेंगे से। ऐसी काफ़ी एग्जाम्पल है। नेक्स्ट एग्जाम्पल मैं आपको और बताती हूँ एक दो। PENCIL, यहाँ पर पी से तो स्टार्ट हो रहा है लेकिन फिर भी सी के बाद आई आ रहा है, आई की वजह से सी का प्रोनाउंसिएशन हुआ से, पेंसिल। क्या बना इसका प्रोनाउंसिएशन, पेंसिल। ओके स्टूडेंट, वन एग्जाम्पल और देते हैं।
सी के बाद आई आ रहा है, सीजर क्या बना यहाँ पे, सी का भी से बनेगा सीजर। सीजर मीन्स क्या होता है स्टूडेंट्स, कैंची। क्या होता है, कैंची। तो ये सीजर। इससे स्टूडेंट्स ये थे सी से, सी के बाद आई आने पे सी का सॉफ्ट साउंड से कैसे बोलेगा। एक बार मैं वापस एक्सप्लेन कर देती हूँ कि सी के बाद अगर आई ई वाई, सी के बाद अगर आई ई वाई आता है तो सी को प्रोनाउंस करेंगे या फिर सी का साउंड क्या आएगा, से। और इन तीनों लेटर के अलावा अगर सी के बाद कोई भी साउंड आता है, कोई भी लेटर आता है आई ई वाई, इन तीनों के अलावा अगर सी के बाद कोई भी लेटर आता है तो सी का हार्ड साउंड बनेगा के। क्या बनेगा स्टूडेंट्स, के। ओके, क्या बनेगा, के। अब ये तो था सी के साथ आई का एग्जाम्पल कि आई, यहाँ पे मैंने सिर्फ एक्सप्लेन किया आई को कि सी के बाद आई आता है तो सी का से कैसे बोला जाता है, इसका प्रोनाउंसिएशन कैसे आता है। अब मैं ले रही हूँ ई को, कि ई को जब सी के बाद ई आता है तो उसका प्रोनाउंसिएशन कैसे होता है। तो हम स्टार्ट करेंगे ई से, कि सी के बाद ई आने के बाद कैसे वर्ड्स का प्रोनाउंसिएशन किया जाता है। तो सबसे पहले मैं फर्स्ट एग्जांपल बता रही हूँ, सी ई डबल एल, सी ई डबल एल। यहाँ पर स्टूडेंट्स सी के बाद, यहाँ पे सी के बाद ई आ रहा है, इसकी वजह से यहाँ पे सी का प्रोनाउंसिएशन बनेगा से और इसे बोला जाएगा सेल। क्या बोला जाएगा, सेल, सी ई डबल एल, सेल। ओके, नेक्स्ट एग्जांपल, सी आई वी आई एल। यहाँ पर सी के बाद आई आने से सी का प्रोनाउंसिएशन होगा से और इसे हम बोलेंगे सिविल। क्या बोलेंगे स्टूडेंट्स, सिविल। इसके आगे नेक्स्ट एग्जांपल है, ये आई का था, यहाँ पे आ गया है। फिर इसके बाद ई का एग्जांपल बताती हूँ, सी ई एन टी आर ई, सी ई एन टी आर ई, सेंटर। यानी कि सी के बाद ई आने से सी का प्रोनाउंसिएशन होगा से, तो इसे क्या बोलेंगे, सेंटर। क्या बोलेंगे, सेंटर। इसी तरह नेक्स्ट, ये तो सी से स्टार्ट थे, ये तो सी लेटर से स्टार्ट वर्ड्स थे। अब सी से स्टार्ट न होकर अदर लेटर से स्टार्ट होने पर भी इनका प्रोनाउंसिएशन कैसे होगा। एफ ए सी ई, एफ ए सी ई। तो यहाँ पर अब आप बोलोगे मैम ये तो सी वी सी प्लस ई है, तो क्या हो गया, सी वी सी प्लस ई है तो वही सेम चीज़ है, लॉन्ग साउंड तो यहाँ आएगा, लेकिन यहाँ पे सी का, अब लॉन्ग साउंड में मैंने आपको ये बताया भी होगा, लेकिन यहाँ पर लॉन्ग साउंड में मैंने आपको ये बताया था कि ई आता है तो ई साइलेंट और सी वी सी वर्ड लॉन्ग साउंड आएगा। लेकिन यहाँ पर सी का नहीं बताता कि सी को अपन यहाँ पे क्या क्यों नहीं बोला, से क्यों बोला। तो वो चीज़ यहाँ क्लियर हो गई, क्योंकि सी के बाद ई है इसलिए सी का प्रोनाउंसिएशन हुआ से और ई इज साइलेंट। ये मैंने पहले नेक्स्ट प्रीवियस क्लास में बता दिया था कि अगर सी वी सी वर्ड्स के बाद ई आ रहा है तो ई इज साइलेंट और ये बोलेगा लॉन्ग साउंड में फेस। क्या बोलेगा, फेस, एफ ए सी ई, फेस। ओके स्टूडेंट्स, अब इसके बाद नेक्स्ट एग्जांपल देती हूँ, एफ ए एन सी ई, फैंस। क्या ये, फैंस, सी के बाद ई तो इसका प्रोनाउंसिएशन से, फैंस।
और भी एग्जाम्पल है, जैसे VOICE, VOICE, सी के बाद यहाँ पे ई है, सी के बाद यहाँ पे ई है, तो ई की वजह से सी का प्रोनाउंसिएशन हो गया से, तो इसे बोलेंगे वॉइस। क्या बोलेंगे इसे? वॉइस। ओके, फैंस वॉइस, सेल, सेंटर, फेस, फैंस, वॉइस। इसके आगे नेक्स्ट एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ। MICE, सी के बाद ई है तो इसका प्रोनाउंसिएशन होगा माइस। क्या होगा? MICE, माइस। इसी तरह नेक्स्ट है DANCE, DANCE यानी कि डांस, DANCE डांस, यानी कि सी के बाद ई है तो सी का प्रोनाउंसिएशन हो गया से, इसे बोलेंगे डांस। ये तो थे स्टूडेंट्स ई के, और ई के मैंने करवा दिए, आई के करवा दिए, ये ई के करवा दिए कि सी के बाद जब ई आता है तो सी के सी वाले जो वर्ड्स होते हैं, सी के बाद ई आने वाले वर्ड्स का प्रोनाउंसिएशन इस तरह होगा। तो एक बार मैं आपको फिर से रिपीट करा देती हूँ। सी के बाद आई आने पे एग्जाम्पल बने सिविल, सिटी, सिविल, एसिड, सिंडर, पेंसिल, सीजर। ओके, यहाँ सब में सी के बाद आई है और ये सही है, एकदम रियल बात है स्टूडेंट्स। आप कहीं पे भी बुक्स में कोई भी स्पेलिंग सी के बाद आई वाली में देख लेना कि वहाँ पे सी का प्रोनाउंसिएशन से बोला जाएगा। और इसके बाद सी के बाद ई आने पे यहाँ पे बने सेल, सेंटर, फेस, फैंस, वॉइस, माइस, डांस। और यहाँ पे मैंने फेस का जो पहले बताया था उसमें कि CVC वर्ड में लास्ट में फोर्थ वर्ड ई आता है तो ई साइलेंट, तो वो लॉन्ग साउंड होता है। और यहाँ पे ये सी भी क्लियर हो गया कि सी को यहाँ पे से इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि सी के बाद ई आ रहा है, यानी कि दोनों चीज़ें यहाँ पे अपने क्लियर हो चुकी है। ये जो कन्फ्यूजन थे आपके लॉन्ग साउंड सॉफ्ट साउंड वाले चैप्टर में, वो कन्फ्यूज़न वो क्लियरिटी यहाँ पे आपके हो गई है। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ वाई। सी के बाद वाई लेटर आने से वर्ड्स के कैसे प्रोनाउंसिएशन किए जाएंगे। सी के बाद वाई, तो फर्स्ट एग्जांपल मैं लेती हूँ CYCLE, CYCLE। सी के बाद वाई आ रहा है, इसकी वजह से यहाँ पे सी का से है। और मैंने बोलता हार्ड साउंड जब सी के अलावा कोई भी लेटर IEY, इस इन तीन लेटर के अलावा सी के बाद कोई भी लेटर आता है तो उसका के हार्ड साउंड होता है। तो यहाँ पे सी के बाद एल आ रहा है तो इसका हार्ड साउंड हो गया के हो गया स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे मैंने दोनों चीज़ें क्लियर हो गई। सो इस वर्ड से में सॉफ्ट और हार्ड दोनों साउंड आए हैं, तो इसको बोलेंगे साइकिल। क्या बोलेंगे? साइकिल। इसी तरह और भी हैं, MERCY, मर्सी। सी के बाद वाई है तो सी का साउंड से हुआ तो क्या बनेगा? मर्सी। और भी हैं, नेक्स्ट एग्जाम्पल POLICY, पॉलिसी। सी के बाद वाई है तो सी का से, पॉलिसी, पॉलिसी, साइकिल, मर्सी, पॉलिसी। ओके, कंप्लीट। आगे नेक्स्ट एग्जाम्पल है JUICY। यहाँ पे भी स्टूडेंट सी के बाद वाई है तो सी का बना से, जूसी। क्लियर स्टूडेंट्स? जूसी। इसके आगे नेक्स्ट एग्जाम्पल SPICY, स्पाइसी। यानी कि सी के बाद वाई है, एस और पी का स्पा, आई ये लॉन्ग साउंड है, स्पाइसी लॉन्ग साउंड है स्टूडेंट, आई द नेम ऑफ लेटर, स्पाइसी। ऐसे ही
ये स्टूडेंट्स आपके क्लियर हो चुके हैं। जैसे FANCY, फैंसी, यहाँ पे सी के बाद वाई है तो इसका सी का जो प्रोनाउंसिएशन होगा फैंसी। तो वाई के अपने सारे वर्ड्स क्लियर हुए। साइकिल, मर्सी, पॉलिसी, जूसी, स्पाइसी, फैंसी। यानी कि सी के बाद वाई आने से सी का साउंड हुआ से। और यहाँ पे एक चीज़ और क्लियर है, लॉन्ग साउंड में मैंने आपको गाइडलाइन बताई थी, उसमें बताया था, गाइडलाइन बताई थी लेटर ऑफ वाई के लिए जो गाइडलाइन बताई थी कि अगर वाई लेटर लास्ट में आ रहा है, वाई लेटर लास्ट में आ रहा है वर्ड के, तो वहाँ पे सी का साउंड बन रहा है ई। और यहाँ पे सेम चेंज हो रही है, यानी कि यहाँ पे दोनों चीज़ें अपने क्लियर हो रही है। यहाँ पे हम सी का साउंड भी क्लियर हो रहा है और वाई का साउंड भी क्लियर हो रहा है। यहाँ पे सी के बाद वाई आने से वाई का साउंड सी का साउंड से बन रहा है। लास्ट में वर्ड्स के लास्ट में वाई आने से सी का साउंड से, और लास्ट में वाई आने से वाई का साउंड, यानी कि लेटर ऑफ वाई लेटर का साउंड ई बन रहा है। यानी कि यहाँ पे लॉन्ग साउंड की गाइडलाइन और सी साउंड के सॉफ्ट साउंड, सी लेटर के सॉफ्ट साउंड, दोनों चीज़ें अपनी यहाँ पे क्लियर हैं। यानी कि ये जो कन्फ्यूज़न था पहले कि मैंने सिर्फ लॉन्ग साउंड में ये बताया था कि वर्ड्स के लास्ट में, लास्ट ऑफ द एंड, यानी एंड ऑफ द वर्ड के जो एंड में अगर वाई लेटर आता है तो वाई का साउंड ई बनता है। लेकिन अब यहाँ पे आपके ये चीज़ भी क्लियर हो गई है कि सी का लास्ट में नहीं, सी के बाद वाई, सी के बाद में वाई आने से, यानी कि सी के बाद वाई आ रहा है तो सी का साउंड भी से बनेगा। यानी कि सी का सॉफ्ट साउंड से प्रोनाउंस किया जाएगा। स्टूडेंट यहाँ पे दोनों चीज़ें अपनी क्लियर हो गई। यानी कि ये अपना सॉफ्ट साउंड चैप्टर क्लियर हुआ कि सी के बाद सॉफ्ट साउंड कैसे बनता है। तो स्टूडेंट में अब हार्ड साउंड के लिए सिंपल सा मेथड है, मैंने बता दिया था कि इन तीनों के अलावा आई, ई और वाई, इन तीनों के अलावा जो भी लेटर आएंगे वो उसमें सी का हार्ड साउंड के बनेगा। लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर देती हूँ एक दो इसके एग्जांपल्स देके। हार्ड साउंड ये तो अपने सॉफ्ट साउंड के क्लियर हो गए स्टूडेंट्स। अब मैं आपको बता रही हूँ हार्ड साउंड। HARD हार्ड, SOUND हार्ड साउंड ऑफ सी का हार्ड साउंड। यानी कि सी के बाद EIV के अलावा कोई भी लेटर आता है तो सी का साउंड हार्ड में हो गया। यानी कि सी का हार्ड साउंड क्या बनता है, कै। ये चीज़ अपनी क्लियर है, हार्ड साउंड क्या है, सी का कै। अब इसके एग्जाम्पल से मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे फर्स्ट वर्ड्स में आपको बता रही हूँ सी का। जैसे मैंने दिया CAP, कैप। अब स्टूडेंट ये CVC वर्ड है तो मैंने आपको सिर्फ CVC वर्ड्स बताए। लेकिन यहाँ पे अब ये भी चीज़ की CVC वर्ड्स में मैंने आपको हार्ड साउंड ही पढ़ाए थे कि सी को क्या ही बोलते हैं। तो मैं यहाँ सॉफ्ट साउंड और हार्ड साउंड दोनों की क्लियरिटी पता चल गई। तब हार्ड साउंड हमारे लिए और भी ईजी हो गए कि अपने को तुरंत देखते पता चल जाएगा कि सी के बाद कौन सा लेटर आ रहा है, उसके अकॉर्डिंग अपन हार्ड साउंड या सॉफ्ट साउंड का यूज़ ले सकते हैं। यानी कि वर्ड्स को प्रोनाउंसिएशन करने में अपने कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यहाँ पे अपने हार्ड साउंड का फर्स्ट एग्जांपल लिया है CAP, कैप। ऐसे ही नेक्स्ट एग्जांपल अपन ले सकते हैं CUP, कप। क्या बना, कप। यानी कि सी के बाद कोई भी लेटर आ रहा है लेकिन IEY नहीं आ रहे हैं तो इसको सी का कै बन रहा है। और भी आपको बता देती हूँ वर्ड्स बता के, ताकि आपको क्लियरिटी और भी अच्छे से हो जाएगी। अब यहाँ पे स्टूडेंट सी के बाद ओ आ रहा है, यानी कि IEY तीनों ही नहीं आ रहे हैं तो यहाँ पे कैप, कप, कोट। ये क्वेश्चन यहाँ पे भी सी को क्या प्रोनाउंस कर रहे हैं। नेक्स्ट एग्जांपल CATCH। अब यहाँ पे भी सी के बाद ए आ रहा है तो कैच। यहाँ पे भी सी का साउंड क्या बना, क्या। यानी कि इन सारे वर्ड्स में AIEY तीनों ही नहीं आ रहे हैं सी के बाद
तो यहाँ पे सी का हार्ड साउंड प्रोनाउंस किया जा रहा है कै। कैप, कप, कॉट, कैच। अब यहाँ पे और एग्जांपल मैं आपको बताती हूँ कि ये तो सी लेटर से स्टार्ट वर्ड्स थे। अब सी लेटर से स्टार्ट न होकर भी वर्ड्स ऐसे हैं तो वहाँ पे भी अपन सी का साउंड क्या लेंगे, जैसे कि JECK, JECK। तो यहाँ सी के बाद क्या आ रहा है तो यहाँ पे भी सी का साउंड क्या बोला जाएगा, क्या प्रोनाउंस होगा, तो ये बोलेंगे जैक। क्या बोलेगा, जैक। तो यहाँ पे सी का क्या आ गया, जैक। आगे NECK, सी के बाद क्या आ रहा है, यानी कि बीच में आ रहा है सी, लेकिन फिर भी यहाँ पे सी के बाद वाला लेटर देखना है, बाद वाला लेटर क्या आ रहा है, यहाँ पे स्टूडेंट्स सी लेटर बीच में आ रहा है, वर्ड्स के बीच में आ रहा है, फिर भी यहाँ पे सी के बाद का ही अपने को देखना है कि सी के बाद कौन सा लेटर आ रहा है। तो सी के बाद क्या आ रहा है तो यहाँ पे सी बनेगा जैक। NECK, नेक, यानी कि सी के बाद क्या आ रहा है तो यहाँ सी को बोलेंगे कै, हार्ड साउंड, नेक। इसी तरह और भी काफ़ी है एग्जाम्पल, CURLY, CURLY, करली। यहाँ पे भी स्टूडेंट देखो सी के बाद यू आ रहा है तो इसको बोलेगा, सी का हार्ड साउंड बोलेगा कै, करली। क्या बोलेगा, करली। ऐसे CUT, कट, CUT, कट। और भी काफ़ी हैं, COLOUR, कलर, कलर। तो ये स्टूडेंट ये तो थे सी के हार्ड साउंड जो मैंने आपको काफ़ी बताए। और भी हैं जैसे COW, काऊ, सी के बाद ओ आया तो सी को यहाँ पे क्या बोला गया है, कम, COME, कम। और भी हैं CAPITAL, कैपिटल। सी के बाद ए आ रहा है तो यहाँ पे सी का हार्ड साउंड आ रहा है कैपिटल। तो स्टैंड कैप, कप, कोट, कैच, जैक, नेक, करली, कट, कलर, काऊ, कम, कैपिटल। ओके स्टूडेंट, ये थे सी के हार्ड साउंड। मैंने सम एग्जाम्पल, सम वर्ड्स बताया। बाकी आप बुक्स में कहीं पे भी जाके आप देख सकते हैं कि सी के बाद कौन सा लेटर आ रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग आप उसका प्रोनाउंसिएशन कर सकते हैं। तो एक बार स्टूडेंट्स मैं आपको रिवाइज करवा देती हूँ। ये अपने हार्ड साउंड और सॉफ्ट साउंड, सी लेटर ऑफ सी के सॉफ्ट साउंड और हार्ड साउंड कंप्लीट हो चुके हैं। तो एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं। मैंने स्टार्टिंग में बताया सॉफ्ट साउंड एंड हार्ड साउंड ऑफ लेटर सी, यानी कि सी के अंदर सिटी और कैन, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। यहाँ पे सी को क्या क्यों बोला गया और यहाँ पे सी को से क्यों बोला गया, तो इसलिए बोला गया क्योंकि सी के टू टाइप साउंड होते हैं, यानी कि इनको दो तरीके से सी को साउंड प्रोनाउंस किया जाता है। और वो कौन कौन से तरीके होते हैं, कौन कौन से टाइप्स होते हैं, तो ठीक है, टू टाइप्स है, सॉफ्ट साउंड और हार्ड साउंड। यानी कि सी साउंड्स के टू टाइप्स हो गए, सॉफ्ट साउंड और हार्ड साउंड। तो सॉफ्ट साउंड के अंदर सी को से बोलते हैं और हार्ड साउंड के अंदर सी को के बोलते हैं। इसलिए यहाँ पे सी को सिटी और CAN को कैन बोला गया है। अब कैसे बोला गया, सी के सॉफ्ट साउंड में से कब बोला जाता है और सी के हार्ड साउंड में के कब बोला जाता है। ये चीज़ मैंने आपको यहाँ पे बताई है कि सॉफ्ट साउंड से कब बोला जाएगा, जब सी के बाद इफ़ IAY कम्स आफ्टर ऑफ सी देन साउंड ऑफ लेटर सी इट्स से। यानी कि सी के बाद जब IEY लेटर आते हैं, यानी कि इन तीनों में से कोई भी लेटर सी के बाद आ रहा है तो सी का साउंड होगा से। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था सिटी, सिविल, एसिड, सिंडर, पेंसिल, सीजर, ये आई है। मैंने सिर्फ वन लेटर आई को लेकर यहाँ पे एग्जाम्पल दिए हैं कि इससे हमें साफ पता चला है कि सी के बाद आई आने से सी का साउंड से बन रहा है। ओके स्टूडेंट, उसके बाद
उसके बाद स्टूडेंट मैंने लिया सी के बाद ई का। सी के बाद मैंने आपको ई का बताया था, बताया ही नहीं। ओके, सी का आई के बाद मैंने आपको ई बताया था, वो है सेल, यानी कि सी के बाद जब भी ई लेटर यूज़ होगा तो वहाँ पे सी का से बनेगा, यानी कि सी के बाद जब ई लेटर आएगा तो सी को से साउंड बोला जाएगा। सेल, सेंटर, फेस, ये फेस जो मैंने बताया ये लॉन्ग साउंड वर्ड था जिसमें CVC प्लस ई था, तो ये ई इज साइलेंट और यहाँ पे सी का से, यानी कि यहाँ पे लॉन्ग साउंड की गाइडलाइन और यहाँ पे ई सी का सॉफ्ट साउंड से, दोनों चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो गई इस वर्ड से आपके। फेस, फैंस, वॉइस, माइस, डांस। फिर मैंने आपको वाई बताया था, तो वाई से सी के बाद वाई आने से सी का साउंड से बनेगा, तो साइकिल, मर्सी, पॉलिसी, जूसी, स्पाइसी, फैंसी, यानी कि सी के बाद वाई आने से सी का साउंड से बनेगा। यह साइकिल में मैंने आपको बताया था कि सी के बाद वाई आने से से बन रहा है, तो सी के बाद आई, ई, वाई तीनों के अलावा कोई भी लेटर होगा तो सी का हार्ड साउंड क्या बनता है, तो यहाँ पे बन रहा है साइकिल में सी के सी वाई से और CLE तो क्ले, साइकिल। यहाँ पे देखो दोनों चीज़ें अपने क्लियर हो गई, हार्ड साउंड और सॉफ्ट साउंड, यानी कि इस वर्ड से हार्ड साउंड और सॉफ्ट साउंड दोनों चीज़ें अपने यहाँ पे क्लियर हुई। अब यहाँ स्टूडेंट मैंने आपको मर्सी बताया, तो सी जो मैंने आपको लॉन्ग साउंड और शॉर्ट साउंड लेटर के अंदर वाई का बताया था कि वाई कैन मेक अल्सो लाइक ए लॉन्ग वोवल साउंड, यानी कि जो वाई है वो भी लॉन्ग वोवल साउंड बनाता है। कैसे बनाता है कि जब सी जो वाई है वो वर्ड्स के लास्ट में आता है तो वाई का साउंड होता है ई। तो यहाँ पे ये चीज़ भी क्लियर हुई है, गाइडलाइन वाई लेटर की गाइडलाइन कंप्लीट हुई है, क्लियर हुई है अपने। और ये जो सी का कन्फ्यूजन था ये भी क्लियर हो गया कि सी के बाद वाई आने से सी का सॉफ्ट साउंड से बनेगा, मर्सी। तो यहाँ पे ये तीनों चीज़ें क्लियर हो गई। तो स्टूडेंट यहाँ पे हमारे ई और वाई दोनों का एग्जाम्पल क्लियर हुए हैं, वाई की गाइडलाइन भी क्लियर हुई है। यहाँ पे लॉन्ग साउंड में CVC प्लस ई वाला जो रूल आपको मैंने बताया था वो भी क्लियर हुआ है। तो यहाँ पे अपने लॉन्ग साउंड शॉर्ट साउंड के साथ साथ सी का सॉफ्ट साउंड और हार्ड साउंड भी यहाँ पे अपने क्लियर हुआ है, यानी कि सी के बाद ई, आई, ई, वाई तीनों लेटर आने से यहाँ पे सी का सॉफ्ट साउंड से बोलेगा। तो ये तो है अपने थे सी का सॉफ्ट साउंड। अब है सी का हार्ड साउंड, यानी कि सी का हार्ड साउंड कब बोला जाएगा, तो वो चीज़ आपके मैं यहाँ क्लियर करती हूँ स्टूडेंट। हार्ड साउंड ऑफ सी, यानी कि हार्ड साउंड सी का क्या है, के है। तो फॉर एग्जांपल किसी के बाद अगर ए आ रहा है, यानी कि आई, ई, वाई के अलावा कोई भी लेटर आ रहा है तो सी का हार्ड साउंड के बोला जाएगा। CAP कैप, CUP कप, COAT कोट। यहाँ पे सी के बाद ए आ रहा है तो कैच। अब ये तो सी लेटर स्टार्टेड वर्ड्स थे, अब सी अगर बीच में आ रहा है, लेटर के बीच में आ रहा है तो भी यहाँ पे सी का साउंड क्या होगा, जैसे कि JECK, यानी कि सी के बाद के आ रहा है तो यहाँ पे बनेगा जैक। NACK के आ रहा है तो यहाँ पे भी सी का साउंड के बन रहा है, हार्ड साउंड बन रहा है नेक। ऐसे करली, CURLY करली, CUT कट, कलर, काउ, कम, कैपिटल। यहाँ सब में सी के बाद आई, ई, वाई नहीं आ रहा है, इस वजह से इस रीज़न से यहाँ पे सी का हार्ड साउंड के बन रहा है। तो इससे स्टूडेंट्स में आपका शॉर्ट साउंड एंड हार्ड साउंड ऑफ लेटर क्लियर होता है। यहाँ पे अपना टॉपिक कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट टॉपिक हम नेक्स्ट क्लास में आपको बताएंगे। ओके स्टूडेंट, थैंक यू वेरी मच।